एक चिड़िया और एक चूहा अजीब दोस्त थे। पक्षी आकाश में उड़ रहे थे, चूहा जमीन पर दौड़ रहा है और खेल रहा है। चिड़िया कहती थी, जब तुम उड़ते हो तो दुनिया देख सकते हो। चूहा कहता था, जमीन के नीचे भी कहानियां छिपी होती हैं। एक दिन तूफान आया, पक्षी आकाश से गिर गया। उसका पंख टूट गया था और वह दर्द में था। चूहा भागकर उसे अपने बिल में शरण दे दी। उन्होंने कहा, यदि आप उड़ नहीं सकते तो कोई बात नहीं, तुम मेरे दोस्त हो, मैं तुम्हारे साथ हूं। अगले दिन सूरज उग आया। चिड़िया फिर से आकाश में उड़ गई। नीचे देखने पर चूहा खड़ा है, उसी स्थान पर जहां पहले था। हर कोई आकाश में नहीं उड़ता, लेकिन कुछ लोगों की दोस्ती आपको गिरकर उड़ना सिखाती है। ऐसे दोस्त के लिए